RSM SSB द्वारा आयोजित लिपिक ग्रेड सेकंड 2018 जो कनिष्ठ सहायक संयुक्त भर्ती सीधी भर्ती परीक्षा थी उसका द्वितीय फेज के बारे में नोटिफिकेशन जारी हो गया है। जो बच्चे फर्स्ट जो पेपर था उस एग्ज़ाम में पास होके सेकंड टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं वो लोग 3 सितंबर 2019 से 6 सितंबर 2019 तक जो परीक्षा आयोजित की जाएगी उसमें टाइपिंग टेस्ट देंगे। टाइपिंग टेस्ट में 4 पेपर होंगे। पहला हिंदी का टाइपिंग स्पीड टेस्ट, सेकंड इंग्लिश टाइपिंग का स्पीड टेस्ट, फिर होगा हिंदी का एफिशिएंसी टेस्ट यानी दक्षता परीक्षण और इंग्लिश का दक्षता परीक्षण जो कि ऑनलाइन होगा। तो इसके लिए ऑनलाइन आयोजित करने के लिए RSM SSB बोर्ड जो है उसने कंप्यूटर खुद उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है जिससे कि सभी बच्चों के लिए सेम कंप्यूटर उपलब्ध हो सके, एक रूपता बनाई जा सके अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा में। तो इसके लिए शुल्क जमा करवाया जाएगा जिसमें सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी और अन्य पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग के क्रीमी लेयर के जो अभ्यर्थी हैं उनको 450 रुपये भरने हैं। राजस्थान के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अभ्यर्थियों को 350 रुपये और अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी जो राजस्थान के हैं उनको 250 रुपये भरने। इसके लिए जो व्यक्ति की SSO ID है अभ्यर्थी की उस पर लिपिक ग्रेड सेकंड भर्ती परीक्षा सीधी भर्ती परीक्षा 2018 के एडमिट कार्ड सेक्शन पर जाकर ऑनलाइन पैसे जमा कराए जा सकते हैं। इसके लिए अलग से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा कि फीस कब भरनी है। अभी इसकी डिटेल नहीं बताई गई, फीस कब जमा करनी है। शुल्क जमा कराने की नहीं कराया अगर तो एडमिट कार्ड भी उपलब्ध नहीं हो पाएंगे, हम डाउनलोड नहीं कर पाएंगे अगर हमने फीस जमा नहीं कराई तो। उसके बाद मॉक टेस्ट की लिंक भी बोर्ड वेबसाइट पर उपलब्ध कराएगा कि टाइपिंग टेस्ट जो होगा उसमें क्या क्या चीज़ आएंगी, कैसे कैसे करना है। तो इसका एक डेमो डाला जाएगा, उसका ट्रायल कर लें आप ज़रूर तरीके से। जो लास्ट ईयर एग्ज़ाम हुआ था टाइपिंग टेस्ट का वो बिल्कुल अलग था और इस बार का टाइपिंग टेस्ट का एफिशिएंसी वाला पोर्शन अलग है। बस टाइपिंग टेस्ट थोड़ा बहुत सिमिलर है। तो उसके लिए इन्होंने मॉक टेस्ट का लिंक डालेंगे, लेकिन अभी इन्होंने इस नोटिफिकेशन में उसकी इमेज डाली हुई है जो मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कीबोर्ड इस टाइप का आएगा, डेविलियस फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा, स्टैंडर्ड कीबोर्ड। उसके बाद आपको दिखाती हूँ एग्जाम। जी देखिए टाइपिंग टेस्ट में स्पीड टेस्ट जो होगा उसमें हिंदी में एक पैराग्राफ ऊपर लिखा होगा, हमें सेम वैसा का वैसा नीचे लिखना है और सेम ऐसी टाइप का इंग्लिश का आएगा। ऊपर आधे में लिखा होगा आपको क्या पैराग्राफ टाइप करना है, नीचे आपको वो टाइप करना होगा। आपके पास 10 मिनट का टाइम होगा। 10 मिनट में हिंदी में 400 वर्ड और इंग्लिश में 500 वर्ड्स आएंगे आपके। और एफिशिएंसी टेस्ट के लिए इस तरीके से एक पैराग्राफ लिखा होगा, उसमें फॉन्ट और जो भी चीज़ें वो अपन से चेंजेस करवाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं हम। MS वर्ड 2007 आएगा जो कि उसमें अपन क्या क्या कर सकते हैं वो हमें गाइडेंस देंगे वहाँ से, या जो भी पेपर होगा उसमें दिया जाएगा और हमें वो सब चीज़ें इस फॉन्ट में लिखे हुए पैराग्राफ में सेट करनी होती है। हमें पैराग्राफ सेट करने होते हैं, कहाँ पे पूर्णविराम लगेगा, कहाँ पर कौन सी लैंग्वेज में उन्होंने फॉन्ट बोला है या कुछ भी उस टाइप का। तो इसके रूल्स हैं वो भी लिखे हुए हैं इस नोटिफिकेशन में, वो मैं पढ़ के सुना देती हूँ जल्दी से। अभ्यर्थी गति या दक्षता परीक्षा प्रारंभ होने से 1 घंटा 30 मिनट पूर्व परीक्षा स्थल पर आ जाए और परीक्षा हेतु मॉक टेस्ट का लिंक अलग से बोर्ड वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिएगा। अभी नहीं कराया जो थोड़े दिन में करा देगा। और लिपिक ग्रेड सेकंड के प्रथम फेज में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को द्वितीय फेज में कंप्यूटर आधारित परीक्षा के लिए 4 भागों में परीक्षा देनी होगी। 10-10 मिनट की होंगी। जो हिंदी का स्पीड टेस्ट होगा 10 मिनट का, 25 अंक का होगा और मिनिमम उसमें से हमें 9 मार्क्स लाने होंगे। हमें चारों ही पोर्शन में 9 मार्क्स लाने जरूरी हैं। 25 मार्क्स मैक्सिमम होंगे जिनमें से 9 मिनिमम लाने जरूरी है, कंपलसरी। यदि अगर एक में भी अपन फेल हो गए तो अपन चारों में ही फेल मान लिए जाएंगे, इसलिए हमें मिनिमम चारों ही पोर्शन में 9 मार्क्स लेकर आने हैं। हिंदी टंकण परीक्षा यानी कि स्पीड टेस्ट 10 मिनट का, इंग्लिश का 10 मिनट का स्पीड टेस्ट, एफिशिएंसी हिंदी इंग्लिश 10-10 मिनट की होगी।
अब स्पीड टेस्ट के लिए इन्होंने आगे डिटेल बता रखी है। प्रत्येक भाग 10-10 मिनट का होगा। दोनों ही भाषाओं में पैराग्राफ के रूप में प्रदर्शित होगा। इंग्लिश में पैराग्राफ 500 शब्दों का होगा, हिंदी में 400 शब्दों का होगा। इंग्लिश में प्रत्येक सही शब्द पर 0.05 अंक दिए जाएंगे और हिंदी में प्रत्येक सही शब्द पर 0.0625 मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, लेकिन अगर आपका वर्ड गलत है तो उसके मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। और गलत वर्ड कौन से होते हैं? या तो आपने गलत लिख ही दिया है, या तो शब्द या अंक जो भी लिखा है वो गलत लिख दिया है। ये तो डेफिनेटली गलत ही होगा। अगर कुछ आपसे छूट जाता है तो वो भी आपका गलत ही माना जाएगा, आपको उसमें अंक नहीं मिलेगा कोई भी। वर्णों, शब्दों, अंकों या पंक्ति की पुनरावृत्ति करने पर भी आपको कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे। उस पूरे जो रिपीट हुई है लाइन उसके मार्क्स 0। विराम चिन्हों का यथावत प्रयोग नहीं करने पर भी आपको उसके मार्क्स नहीं मिलेंगे। एक विराम चिन्ह भी एक शब्द के रूप में ही माना जाएगा, उसके भी आपके 0.05 मार्क्स होंगे इंग्लिश में, और हिंदी में 0.0625। शब्द अंतराल में त्रुटि करना, अंग्रेजी में कैपिटल एवं स्मॉल लेटर का यथावत प्रयोग नहीं करना, हिंदी में मात्राओं का यथावत प्रयोग नहीं करना, मात्राओं में की गई अनावश्यक आवर्ती। कई बार होता है ना, अपन केवल लिखते हैं तो एक ही मात्रा एस से डिनोट होती है, जो कि एस को अगर अपन 10 बार भी लिख देते हैं तो भी एक ही मात्रा शो होती है अपन को। अगर हमने एस को 1 से ज्यादा बार लिख दिया तो वो गलत मान लिया जाएगा और आपका ये वर्ड काउंट नहीं होगा। उसके बाद है अपना एफिशिएंसी टेस्ट। एफिशिएंसी टेस्ट लास्ट टाइम अपना हुआ था MS एक्सेल पे। एक्सेल टाइप का एक सॉफ्टवेयर RPSC ने बनाया था और उस पर हमारा टेस्ट किया गया था। अब की बार एफिशिएंसी टेस्ट जो है वो हो रहा है MS वर्ड 2007 में। दोनों ही लैंग्वेज में होगा। इसमें पैराग्राफ एवं टेबल से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि MS वर्ड में आपको पैराग्राफ लिखना आना चाहिए और टेबल कैसे बनती है, टेबल में क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं, क्या क्या एडिटिंग वो करवा सकते हैं, तो वो सब अपन को MS वर्ड में सीखना होगा। MS वर्ड में पैराग्राफ, पेजिंग, हेडर, फुटर, फॉन्ट, बैकग्राउंड, टेबल, बॉर्डर, स्पेसिंग, फाइंड, रिप्लेस एटसेट्रा, जितनी भी चीजें होती हैं जो कि टेबल और पैराग्राफ से रिलेटेड होती हैं, उनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। दक्षता परीक्षण का प्रश्न पत्र अभ्यर्थियों को परीक्षा के समय अलग से दे दिया जाएगा। वो आपको अलग से एक कागज पे पेपर देंगे, फिर आपको जो भी चीजें उस कागज में लिखी हुई हैं वो एडिटिंग अपने कंप्यूटर में लिखे हुए पैराग्राफ में करनी होगी। दोनों भाषाओं का प्रत्येक भाग 25 अंकों का होगा। प्रत्येक भाषा के लिए 10 मिनट का समय दिया जाएगा। दक्षता परीक्षा के दौरान कंप्यूटर की कट, कॉपी, पेस्ट, राइट माउस क्लिक, सेलेक्ट ऑल, सभी फंक्शन की जो F1 F2 होती है वो के अलावा सभी कीज कार्य करेंगी। मतलब कि ये सारी कीज आपकी काम नहीं करेंगी, आप कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते। प्रत्येक सही कार्य का मूल्यांकन प्रश्न पत्र में आवंटित अंकों के आधार पर किया जाएगा। आपका जो प्रश्न पत्र होगा उसमें अंक लिखा होगा कि पर्टिकुलर इस पैराग्राफ के लिए इतने मार्क्स, इस पैराग्राफ के लिए इतने मार्क्स। या फिर टेबल भी बनवाई जा सकती है, या फिर दोनों चीज एक साथ पूछ सकता है एक ही पेपर में। ऊपर टेबल बनवा ले, नीचे पैराग्राफ दे दे, या ऊपर पैराग्राफ दे दे, नीचे टेबल बनवा ले, टेबल में कुछ एडिटिंग करवा ले। प्रश्नों में विशेषतः पूछे गए फॉर्मेटिंग के अतिरिक्त अन्य कोई फॉर्मेटिंग व एडिटिंग नहीं करें। अगर प्रश्न पत्र में दिया हुआ है कि आपको डेविलियर्स में लिखना है तो आप डेविलियर्स में ही लिखें। आप उसके अतिरिक्त कोई भी एडिटिंग अपने मन से ना करें। वो बोल्ड बताएंगे तो हमें बोल्ड करना है, अगर नहीं बताया तो नहीं करना है। वो परीक्षा समाप्त होने के पश्चात प्रत्येक अभ्यर्थी प्रश्न पत्र के नीचे वर्णित प्रमाण पत्र पर हस्ताक्षर करके इन्विजिलेटर को वापस लौटा देगा। तो जो अपना पेपर समाप्त हो जाता है उसके बाद प्रश्न पत्र के नीचे लिखा होता है, प्रमाणित किया हुआ कि हाँ ये पेपर जो दिया है वो हमारी तरफ से हमने पूरा सही तरीके से किया है, जो हमने किया है ये वही पेपर है। हमें क्या वो प्रिंट आउट भी मिलेगा और जब हम जो भी कार्य करेंगे उसका, तो उस पर हमारे साइन लिए जाएंगे। उसके बाद हमें वो अपने इन्विजिलेटर को वापस लौटा देंगे। प्रश्न जिनके उत्तर दिए जाने हैं से संबंधित आवश्यक सामग्री, पैराग्राफ, टेबल, टेक्स्ट एटसेट्रा कंप्यूटर स्क्रीन पर पहले से ही बाय डिफॉल्ट उपलब्ध है, जिस पर ही प्रश्नों को हल करना है। अब ये सब तो हो गए अपने नियम। अब अपन को मॉक लिंक जब आएगी तब एक बार ये जान लेना है कि पेपर कैसे आएगा, उसमें किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा रहे हैं और किस प्रकार से हमें उसके उत्तर देने हैं।
तो उन सब की जानकारी अब मॉक लिंक पर ही हमें प्राप्त हो सकेगी। अन्य दिशा निर्देश दिए हुए हैं। अंग्रेजी टाइप के लिए प्रचलित फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा तथा हिंदी फॉन्ट टाइपिंग के लिए स्टैंडर्ड कीबोर्ड व WS10 फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। यह कीबोर्ड दृष्टांत रूप से है से WS10 फॉन्ट के अनुरूप चेक कर लेवे। कीबोर्ड की कुछ कीज WS10 फॉन्ट के अनुरूप दृष्टांत से भिन्न हो सकती हैं। उक्त कीबोर्ड एक उदाहरण के रूप में उपयोग में लिया गया है। अब ये कीबोर्ड है, जैसे इसमें एंटर का की चौकोर है, मतलब आयताकार है, लेकिन कईयों में ये वाली की इस प्रकार की होती है, 90 डिग्री की ऊपर की तरफ ऐसे मुड़ी हुई। तो उस वाली की में ये वाला वर्ड इधर की तरफ नहीं होता, तो हमें ये वाला क्वेश्चन मार्क वाला वर्ड या विद्यालय वाला ध्या जो होता है उसका लेटर टाइप करना होता है, तो अपन को इससे पहले इधर की तरफ की दबानी पड़ती है। तो इन चीज़ों का कीबोर्ड पर जो टाइपिंग में स्पीड बनती है तो उस पर असर पड़ता है। तो कुछ चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ पे जाने के बाद टाइपिंग का ये पहले 10 मिनट का टाइम मिलेगा। आप सारी कीज चेक कर सकते हैं। उसमें एक मॉक लिंक खुलेगी। सबसे पहले सारे कीज दबा के चेक करके यदि आपकी सारी कीज चल रही हैं तो वो ब्लू कलर से चेंज हो जाएगा, उसका कलर वो कंप्यूटर में शो हो जाएगी कि जी ये वाली कीज सही काम कर रही है कि नहीं कर रही है। तो सारी कीज आप दबा के देख लें कि इस की से कौन सा वर्ड बन रहा है या फिर इस की से कौन सा लेटर टाइप हो रहा है। तो थैंक यू।